एक जंगल में एक खूंखार शेर रहता था और उसका नौकर एक लोमड़ी था। एक दिन लोमड़ी शेर के लिए शिकार ढूंढ के नहीं ला पाता तो शेर लोमड़ी को ही खाने के लिए लोमड़ी का पीछा करने लगता है। लोमड़ी डर के मारे शेर से बचते बचाते शेर से अपना पीछा छुड़ाता है और शहर में जाकर सारी बातें दादी माँ को बताता है। दादी माँ फिर पुलिस की मदद से शेर को पकड़ लेते हैं और जेल में डाल देते हैं। फिर दादी माँ और लोमड़ी में अच्छी दोस्ती हो जाती है। लेकिन लोमड़ी अभी भी उदास थी क्योंकि आपने उसको लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।